माँ की ममता। मैं सभी मरीजों को देख ही रहा था कि अचानक वह बच्चे को लेकर मेरे हॉस्पिटल पर आ गई। फूली हुई सांसें बता रही थी कि वह दौड़कर आई थी और बच्चे को स्ट्रेचर पर लिटाकर जल्दी से मेरी ओर मुड़ी। इससे पहले कि वह कुछ कह पाती, मैं जल्दी से उठा, बच्चे की जांच करने लगा। बच्चे को सर्दी के कारण तेज बुखार था। बुखार के कारण बच्चे की आंखें भी नहीं खुल पा रही थी। मैंने पूरी जांच के बाद उसे आवश्यक दवाई दी, इंजेक्शन लगाकर उसे सुला दिया। इस समय माँ बहुत बेचैनी से बच्चे के चारों ओर घूम रही थी। मैंने उसे कुर्सी पर बैठने को कहा और दिलासा देते हुए कहा कि मालिक ने चाहा तो ठीक हो जाएगा। जब तक बोतल चढ़ेगी तब तक बच्चे को होश आ जाएगा, तुम चिंता ना करो। बैठे बैठे उसे चैन नहीं आ रहा था। वह बच्चे के लिए ऊपर वाले से दुआ कर रही थी। उसके माथे पर हाथ रखकर उसके मुंह को चूमती और अपने आंसू पोंछती रहती। फिर मैंने उसके पैरों की ओर देखा जिसमें से खून निकल रहा था। मैंने पूछा, तुम्हारे पैरों को क्या हुआ है? उसने अपने पैरों की ओर देखा और कहा, सड़क पर बहुत भीड़ थी। अगर मैं सवारी का इंतजार करती तो देर हो जाती, इसलिए मैं भागी भागी ही आपके हॉस्पिटल आ गई। आपका हॉस्पिटल मेरे घर से ज्यादा दूर नहीं है। मैंने कहा, लेकिन यह खून? उसने कहा, घर से निकलते समय मैंने जल्दबाजी में चप्पल पहनना ही भूल गई और आप तो जानते ही हैं कि सड़क पर छोटी छोटी गिट्टियाँ होती हैं। जब उसने अपने पैर ऊपर उठाए तो सच में उसके पैरों में छोटी छोटी गिट्टियाँ चुभी हुई थी, जिसके कारण उसके तलवों में बड़ा घाव हो गया था। मैंने नर्स से पैर साफ करने और पट्टी बांधने को कहा। जब बच्चे की हालत में सुधार हुआ तो माँ को शांति मिली। जब वह अपने बच्चे को उठाकर ले जाने लगी तो मैंने कहा, तुम्हारे पैरों में इतना गहरा घाव है, दर्द नहीं हो रहा है? डॉक्टर, दर्द जब दिल में होता है तो पैरों में कहाँ रहता है? मेरा बच्चा ठीक हो गया है ना? दिल में सुकून है कि पैरों का दर्द महसूस ही नहीं हो रहा है। सच है प्यारे दोस्तों, एक माँ ही होती है जो बच्चों को तड़पता देख अपना दुख दर्द भूल जाती है। इसलिए तो माँ के चरणों में स्वर्ग होता है। आपकी इस कहानी पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आशा करती हूँ मेरी यह स्टोरी अच्छी लगी होगी आप लोगों को। पूरी कहानी सुनने के लिए आपका धन्यवाद। कहानी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।